क्षतिकारक प्रभाव हार्मफुल इफेक्ट ऑफ नॉइज पोल्यूशन। लिसनिंग टू लाउड नॉइजेस फॉर ए लॉन्ग पीरियड कैन कॉज फिजिकल एंड मेंटल डिस्ट्रेसेस। बहुत लंबा समय पर्यंत लॉन्ग पीरियड पर्यंत जदि लिसनिंग टू लाउड नॉइज खूब उच्च स्वर जदि शुणा जाए ताहले यह कारण होता है फिजिकल शारीरिक मेंटल मानसिक डिस्ट्रेस दुख बा कष्ट शारीरिक मानसिक पीड़ा आसी थाए। सम हार्मफुल इफेक्ट्स एसोसिएटेड विथ नॉइज पोल्यूशन आर एज फ्लोज। तले एहीपरि भाव में निम्न दि जाइथिबा परि ए जो हार्मफुल इफेक्ट्स माने प्रभाव पकै थांती। जेमति फर्स्ट पॉइंट होची प्रोलॉन्ग्ड एक्सपोजर टू लाउड नॉइज कैन हार्म आवर इयर्स। प्रोलॉन्ग्ड कहले लंबा समय धरी एक्सपोजर कहले आमे जदि साउंड रो संस्पर्श रे आसीबा लाउड साउंड रो ताहले यह हार्म आवर इयर्स आम कान प्रति क्षति पहुँचाई थाए। नॉइज पोल्यूशन कैन कज हेडेक। ए नॉइज पोल्यूशन आमर मुंड व्यथार कारण होता है। देन नौसिया ये डिजीज अटे। इरिटेशन ये गुड़ा डिजीज मेंटल स्ट्रेस मानसिक अशांति ये सब डिजीज। कंस्टांट लाउड नॉइज कैन डिस्ट्रैक्ट कंसंट्रेशन एंड अफेक्ट वर्क एफिशिएंसी। तो कंस्टांट भाव में लगातार भाव में जो लाउड साउंड होता है यह कैन डिस्ट्रैक्ट कंसंट्रेशन आमर जो ध्यान जो केन्द्रीभूत आम करते ये ध्यान रहिबो नहीं माने गोटे निर्दिष्ट कंसंट्रेशन रहिबो नहीं माइंड रो आउ अफेक्ट वर्क एफिशिएंसी कार्य करिवार क्षमता उपरे मध्ये प्रभाव पकाई थाए। जति कार्य करि परिबा ता सेति करि परिबा नहीं ए साउंड जो। देन नॉइज पोल्यूशन कैन लीड टू स्लीप डिस्टर्बेंसेस एंड हाई ब्लड प्रेशर। अधिक रक्तचाप रोग आउ स्लीप डिस्टर्बेंसेस आमको निद ठीक रहबो नहीं ए साउंड जो।